देखो बच्चों, कितने सारे जानवर हैं और यहाँ टैप में पानी भरा है। तो आज हम देखेंगे बच्चों, कौन कौन से एनिमल्स पानी में तैर सकता है। ये है गाय और ये बकरी, जेब्रा भी है, हाथी भी है और ये गैंडा है एक सींग वाला। डॉग, हॉर्स, काऊ, डियर, सभी जानवर है यहाँ पर। तो आज हम देखेंगे कौन कौन से जानवर तैर सकेंगे। तो पहले कुत्ते की बारी है। ओ नो, ये तो डूब गया पानी में, इसे तो तैरना ही नहीं आता है। अब देखते हैं हॉर्स की बारी है। ओहो, हॉर्स भी डूब गया, ऑरेंज कलर का हॉर्स। अब देखते हैं गेंडे की। गेंडे, ओ नो, महाराज भी डूब गए। बत्तख, ओ नो, ये तो पानी में जाने के बजाय कहीं और चला गया। तो लो, मैंने इसे डाल दिया पानी में ही, ये भी बत्तख भी डूब गया। तो बच्चों, हमारे सारे खिलौने डूब रहे हैं। हाँ, ये हुई ना बात। हमारे टाइगर जी नहीं डूबे हैं, तैर रहे पानी में, वो भी आराम से। तो सबसे पहले देखते हैं हमारी गौ माता गैया को। तो धीरे धीरे गौ माता पानी की तरफ जा रहा है। क्या, शिट, गौ माता भी गिर गई पानी में और डूब गई। इन्हें भी तैरना नहीं आता है। अब देखते हैं हमारे कौन आएगा आगे। जैगुआर की बारी है। लेपर्ड यानी जैगुआर, ये भी डूब गए। क्या सारे जानवर हमारे एनिमल्स डूब जाएंगे पानी में? ये कौन सा जानवर है बच्चों, आपको पता है? अगर पता है तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे सभी जानवर एनिमल्स एक के बाद एक डूब रहे हैं। तो देखते हैं हाथी जी क्या करते हैं। एलिफेंट, मोटे ताजे हाथी भी पानी में जाने से डर रहे हैं। वो बाहर चले गए, भाग गए। इन्हें पकड़ के लाता हूँ, फिर पानी में डाल के देखता हूँ, ये भी तो डूब गए। ओह नो। ठीक है, कोई बात नहीं। हमारा अगला एनिमल, वो भी डर के भाग गए। ये है डियर, मतलब हिरण। नहीं, ये तो बच गए, इन्हें तैरना आता है। अब देखते हैं हमारे बकरी को। गॉट यानी कि बकरी, ये तैरेंगे नहीं, ये भी तो डूब गए। चलिए जी, हमें उम्मीद है जिराफ तो नहीं डूबेगा। हाँ, राइट, जिराफ तैर रहा है पानी में। अब हमारे चिकन को देखते हैं, यानी हैन, मुर्गी। लाल लाल रेड कलर का बहुत ही प्यारा मुर्गी, लेकिन ये भी पानी में जाके डुबकी लगा रहे हैं। इनको भी तैरना नहीं आता है, लेकिन यह सिर्फ पुतला है, यानी कि टॉय का, इसीलिए डूब रहा है। जो प्लास्टिक का है वो नहीं डूबता है। तो जंगल का महाराजा ये तैर रहे हैं। बच्चों, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे चैनल को लाइक कर लीजिए। हमारे चैनल का नाम क्या आपको पता है? बेबी टॉयज। ये है छोटा वाला लायन, ये भी देखते हैं, लेकिन छोटा वाला लायन को तैरना नहीं आता, ये डूब गए। तो आखिरी में हमारे पास दो एनिमल्स बचे हैं। ये हैं ऊंट, यानी कि कैमल, रेगिस्तान का महाराजा, जो बालू में अच्छे से चल सकते हैं। और ये हमारा बड़ा सा लंबू दादा जिराफ। इनको देखते हैं, जिराफ जीत गया है। तो चैनल